हाँ तो भाई लोग आज मेरे पास यहाँ पर भाई भोपा और भाई लोग ये मेला मिलने वाला 10 रुपये वाला भोपा है भाई। और साथ ही यहाँ पर भाई मेरे पास यहाँ पर न्यू बाइक भाई यामाहा का भाई FZS V4 बाइक है भाई। तो गाइस इसका आवाज़ काफ़ी मस्त है भाई। इस गाइस आज की इस वीडियो में क्या करने वाला भाई, इस भोपा को लगा देने वाला भाई इसका सिलेंसर में। इसके बाद मैं इस बाइक का भाई आवाज़ चेंज कर देने वाला हूँ। देखते हैं भाई कैसा आवाज़ दिखाता है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते भाई कुछ इस प्रकार का भाई ये भोपा लगता है दिखने में, और ये कुछ इस प्रकार का भाई आवाज़ करता है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते भाई यहाँ पत्ती लगा हुआ है जिसकी मदद से भाई इसमें से आवाज़ निकलता है। तो मैं आपको बजा के दिखा देता हूँ भाई। और भाई लोग आप लोग आवाज़ सुने होंगे भाई, हर तरफ भाई आवाज़ गूंजने लगता है भाई, क्योंकि यहाँ पर बहुत बड़ा बड़ा पेड़ है ना भाई। तो गाइस आवाज़ यहाँ पर गूंजता है। मैं फिर से आपको बजा के एक बार दिखाता हूँ भाई, यहाँ पे देख सकते हो। और भाई लोग आप लोग आवाज़ सुनना भाई कितना मस्त इसमें से आवाज़ निकालता है भाई, हर तरफ आवाज़ गूंजने लगता है। तो भाई लोग इसका मैं क्या करने वाला भाई, इससे मैं लगा देने वाला भाई इस सिलेंसर में। इसका बाद देखते भाई इस बाइक का आवाज़ कैसा निकलता है। तो भाई लोग अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो का लाइक कर देना है। ऐसा वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। चलिए वीडियो शुरुआत से इसके बाद देखते कितना मजा लगता है। तो भाई लोग सबसे पहले मैं इस बाइक का भाई आपको इंजन का आवाज़ सुना देता हूँ भाई। तो गाइस यहाँ पर भाई इसका की मैं लगा देता हूँ और भाई लोग इसका आवाज़ सुना भाई कितना तेज यहाँ पर आवाज़ निकलता है। और भाई लोग आप लोग सुन रहे हो भाई कितना तेज इसका आवाज़ है भाई। तो गाइस काफ़ी इसमें से तेज आवाज़ निकलता है भाई और काफ़ी मस्त आवाज़ निकलता है। तो गाइस करना क्या है भाई, कुछ इस प्रकार का ये भोपा रहा भाई, और इससे मैं कुछ इस प्रकार से इसमें डाल देने वाला हूँ। इसे डायरेक्ट मैं डालूंगा ना तो भाई इसका सिलेंसर में चले जाने वाला है। इसलिए मैं यहाँ पे एक जुगाड़ बनाई भाई। आप लोग यहाँ पर देखो भाई प्लास्टिक का मैं एक जुगाड़ बनाया हूँ। तो क्या करता हूँ भाई, इसे कुछ इस प्रकार से मैं इसमें डाल देता हूँ। और आप लोग यहाँ पर देख सकते भाई हमारा बन के यहाँ पर तैयार हो चुका है। और इससे मैं कुछ इस प्रकार से यहाँ पर डाल देता हूँ और ये चला गया भाई। और भाई लोग मैं ये नहीं बोलता भाई कि इसमें से मधुर आवाज़ निकालने वाला भाई। गाइस ये कुछ अजीब और गरीब करने में और देखने में ही मजा लगता है, इसलिए मैं इसे कर रहा हूँ भाई। यहाँ पर मैं लगा दिया भाई। और चलो मैं इससे स्टार्ट करता हूँ, देखते भाई कैसा आवाज़ करता है ये। ओ भाई ये तो पहली ही बार में भाई बाहर निकल गया। तो इसे पकड़ना वाला पड़ेगा भाई कुछ इस प्रकार से। और भाई लोग इसमें अटक ही नहीं रहा था भाई, मैं यहाँ पर तार लगा दिया हूँ। इसे मैं कुछ इस प्रकार से यहाँ पे बांध दिया हूँ भाई। ये निकल जा रहा था, देखते भाई अब कैसा होता है ये। और भाई लोग आप लोग यहाँ पर देख सकते भाई कैसे ये आवाज़ कर रहा है भाई। यहाँ पर आप लोग देख सकते भाई, तो भाई साहब काफी यूनिक आवाज़ कर रहा है भाई। तो चलो भाई एक बार इसका ट्राई मारते हैं, इसका बाद देखते भाई कैसे लगता है। और भाई लोग आप लोग यहाँ पर देख रहे हो भाई कितना अच्छा से इस तरह से हमारा आवाज़ कर रहा है भाई। तो गाइस मैं फिर से आपको बता देता हूँ, मैं ये नहीं बोलता भाई कि इसमें से काफ़ी मधुर आवाज़ आ रहा है भाई, लेकिन गाइस कुछ अजीब और गरीब करने में ही मजा लगता है। तो आप लोग यहाँ पर देख रहे हो भाई कितना अच्छा से ये वर्क करता है। और इसे मैं हटा दिया भाई। तो आप लोग यहाँ पर देख भाई ये इसमें से आवाज़ निकलना बंद हो गया भाई। और गाइस ये काफ़ी हीट हो गया भाई यहाँ पे, लेकिन गाइस इसका प्लास्टिक भी काफ़ी मजबूत है, इसलिए ये पिघला नहीं अभी तक। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैं इसे फिर से यहाँ पर लगा देता हूँ भाई। और भाई लोग आप लोग यहाँ पर देखो भाई गाड़ी के इतना प्रेशर है ना भाई इंजन का, तो गाइस ये इसमें टिक ही नहीं पाता है भाई। तो गाइस इसे लगाकर काफ़ी यूनिक आवाज़ आ रहा था। तो गाइस आप लोगों को कैसा लगा ये देखने में हमें कमेंट पर जरूर से बताना। तो भाई लोग अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो का लाइक कर देना है। ऐसा वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं अगला वीडियो में ऐसा ही कुछ मस्ती करते हुए।